पका हुआ अमरूद को गैस की आंच पर भूनते ही चौंक जाएंगे। आज आपको पका हुआ अमरूद को गैस की आंच पर भुनने की ऐसी सच्चाई बताऊंगा जो आपके लाइफ टाइम तक काम आएगा। आपको एक पका हुआ अमरूद लेना है और उसे अच्छे से वॉश करे और साफ कपड़े से क्लीन कर ले और इस तरह आग पर भून ले। भूनने के बाद इसके ऊपर पिंक सॉल्ट और ब्लैक सॉल्ट कोई भी डालकर आप इसे खा सकते हैं। आपको बस इसे गुनगुना खाना है, पूरा ठंडा करके नहीं खाना है। तो ये आपके खांसी के लिए बहुत ही अच्छा फायदा करेगा। ये आपकी पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से ठीक कर देगा। चाहे वह नई खांसी हो, सूखी खांसी हो, सब ठीक हो जाएगी। आपको दिन में एक ही अमरूद खाना है और यह खांसी के साथ साथ आपके लीवर के लिए भी अच्छा काम करेगा। आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट करेगा, आपका वेट लॉस भी करेगा और भरपूर फाइबर की वजह से आपका पाचन शक्ति बहुत ही अच्छा कर देगा। तो इसे एक बार ट्राई जरूर करना।